हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज हम करेंगे लेक्सो बाहामा स्लीपर की अनबॉक्सिंग। साइज है इसका 7, आर्टिकल नंबर है BHG196, 10 सेज कलर है। MRP इसकी 259 रुपीज़। चलिए इसे खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कैसी है। डिफरेंट सा कलर है, बहुत ही प्यारा स्लीपर है। स्ट्रैप भी बहुत ही प्यारा और लग्जरी लग रहा है। MRP इसकी 249 रुपीज़ है, जिस रेट में बहुत ही बढ़िया स्लीपर है। नीचे बाहामास की ब्रांडिंग है, स्ट्रैप पे भी बाहामास की ब्रांडिंग है। अगर आपको ये स्लीपर अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। धन्यवाद।